आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, खुश होंगे। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम आपको जिस प्रोडक्ट के बारे में इंट्रोडक्शन करवाने जा रहे हैं वो मिकोलिटर साशे के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। व्यूवर्स, अब बात करते हैं मिकोलिटर साशे के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं मिकोलिटर साशे में एक्टिवली ग्रेनुलेट जो पाया जाता है, इसको हम एसिस्टाइल एसिस्टीन बोलते हैं। ये 200 mg पर मुश्तमिल होता है। अगर इसकी कंपनी की बात कीजिए तो ये एबट कंपनी इसे बनाने वाली है। तो व्यूवर्स, बात करते हैं आज की इस वीडियो में हम मिकोलिटर साशे के बेनिफिट, साइड इफेक्ट, कॉन्ट्राइंडिकेशन के बारे में। तो हमारी वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा। व्यूवर्स, बात करते हैं मिकोलिटर साशे के यूजेस की। मिकोलिटर साशे व्यूवर्स क्रोनिक ब्रोंकोपल्मोनरी डिजीज़ के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा एक्यूट ब्रोंकोपल्मोनरी डिजीज़ के लिए भी इस्तेमाल होते हैं, जिसमें ब्रोंकाइटिस और निमोनिया शामिल होते हैं। अगर हम आसान लफ्ज़ों में समझाने की बात करें तो डिफरेंट इन्फेक्शन, डिफरेंट बीमारियों, जो मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों और मुख्तलिफ़ किस्म के इन्फेक्शन की वजह से जो हमारे ब्रोंकाई हैं, लंग्स का जो एक बेसिक सेक्शन है ब्रोंकाई, उसका जो सेलुलर लेंस है वो म्यूकस प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है, जिसको हम बलगम बोलते हैं। ये बलगम की विस्कोसिटी, डेंसिटी को कम कर देती है और इसको पतला करने में मदद देती है, ताकि बलगम हमारी बॉडी से इजीली रिमूव हो जाए, खारिज हो जाए। व्यूवर्स, इसके अलावा मिकोलिटर साशे का एक और बड़ा इंपॉर्टेंट यूज़ है कि ये है कि ये एसिटामिनोफेन है, यानी कि पैरासीटामोल के एंटीडोट के तौर पर इस्तेमाल होती है। अगर कोई शख्स जाने अनजाने में पैराडोल टैबलेट की ज़्यादा डोज इस्तेमाल कर लेता है तो उसके नुकसानात से बचने के लिए भी इसको यूज़ किया जा सकता है। चलिए व्यूवर्स, अब बात करते हैं मिकोलिटर साशे की डोज़ की। इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसकी डोज़ क्या है, इसकी मकदार के बारे में हम आपको बताते हैं, कौन से लोग किस मकदार में इस्तेमाल कर सकते हैं। व्यूवर्स, जैसा कि हमने आपको बताया है कि ये साशा मिकोलिटर 200 mg पर दस्तयाब होता है। अडल्ट्स में आप 3 टाइम इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम। जो बच्चे 3 साल से कम हैं वो एक साशा 3 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं, और 6 साल से ऊपर बच्चे जो हैं उनको ये साशा आप दिन में 2 बार इस्तेमाल करवा सकते हैं। व्यूवर्स, अब बात करते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन की, कौन से लोग मिकोलिटर साशे को इस्तेमाल नहीं कर सकते। स्टमक इन्फेक्शन वाले पेशेंट इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। जिन पेशेंट के स्टमक में अल्सर वगैरह है, सोजिश वगैरह है, आंतड़ियों में सोजिश है, वो लोग इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। और ख़ासकर वो पेशेंट भी इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते जिनको एलर्जी है, खारिश वगैरह होती है जिस्म पर, वो लोग इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। व्यूअर्स, अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। इसको इस्तेमाल करने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। मिकोलिटर साशे को इस्तेमाल करने से हेडेक पेन हो सकता है, स्टमक में पेन हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, उल्टी आ सकती है या मतली आ सकती है। व्यूअर्स, ये थे इसके साइड इफ़ेक्ट। याद रखिएगा, साइड इफ़ेक्ट जो होते हैं मेडिसिन के हर पेशेंट को नहीं होते, कुछ ख़ास पेशेंट होते हैं जिनको साइड इफ़ेक्ट होते हैं। व्यूअर्स, मेरी आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।